आजकल सर्दी बहुत ज़्यादा है, लोगों को सर्दी जुकाम हो जाता है, लेकिन कंफ्यूज होते हैं कि भाई कौन सा ड्रग लिया जाए। बहुत सारे मार्केट में ड्रग्स होते हैं, कंफ्यूज होते हैं कि भाई कौन सा ज़्यादा बेहतर है। और ये वीडियो एक आम आदमी के काम भी आएगा, ठीक है। अगर एक आम आदमी है, आप नहीं जानते मेडिकल साइंस के बारे में, तो आप भी इस वीडियो को देख सकते हैं। बहुत आसान भाषा में आप समझ जाएंगे कि मेडिकल स्टोर पर मिलने वाली जो नॉर्मली सर्दी जुकाम की गोलियाँ होती हैं वो क्या है, ठीक है। तो 5 ऐसे ड्रग्स को मैं लूँगा इस वीडियो में, बहुत आसान भाषा में बताऊँगा ताकि आपका डाउट क्लियर हो जाए कि भाई आप सर्दी जुकाम में क्या ले सकते हैं। देखो, सर्दी तो अभी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, बच्चों, महिला, पुरुष सबको सर्दी जब होती है तो बहुत स्थिति ख़राब हो जाती है। उनका गला जाम हो जाता है, सर्दी, नाक बहती है, बुखार आ जाता है, आर्टिया इन्फेक्शन तक डेवलप हो जाती है। कुछ ज़्यादा लंबा अगर ये चीज़ हो जाए तो निमोनिया वगैरह भी डेवलप हो जाता है, फीवर, बुखार आ जाता है। तो अब यहाँ पे ये आती बात कि हम मेडिकल स्टोर से कोई चीज़ ला रहे हैं और मेडिकल स्टोर वाला दे रहा है, तो आपके पास थोड़ी सी नॉलेज तो होना चाहिए कि आप उसको देख के पता लगा सकें कि भाई ये है क्या चीज़ जो हम ले रहे हैं। तो शुरू करते हैं अब। तो पहले नंबर पे आता है ड्रग लेवोसिट्रेजिन। अब कई लोग कहेंगे लेवोसिट्रेजिन सबको पता है। देखो, लेवोसिट्रेजिन कई बार अकेला भी काम कर देता है, ज़रूर नहीं कि आप पूरा कॉम्बिनेशन लें। अकेला लेवोसिट्रेजिन भी कई बार आपको बहुत अच्छे रिजल्ट दे देता है। जब कुछ नहीं होता तो लेवोसिट्रेजिन से भी कई लोगों को आराम मिल जाता है। तो लेवोसिट्रेजिन हो या सिट्रेजिन हो, ये दोनों में से आप कोई भी ले सकते हो। अगर आपको सर्दी है और आपको मिल रहा है तो ये किस तरह से काम करेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। तो ये 5 मिलीग्राम का टैबलेट होता है। इसका 5 मिलीग्राम आप पर डे ले सकते हैं, एक दिन में आप 5 मिलीग्राम ले सकते हैं, ठीक है। तो सिट्रेजिन को आप सुबह शाम ले सकते हैं, लेवोसिट्रेजिन को आप जो है दिन में एक बार ले सकते हैं। तो कोशिश करें रात के वक्त लें या शाम को वक्त, या जब भी लें आपको घर पे रहना, क्योंकि इसको लेने से थोड़ा सा सेडेशन आता है, ड्रॉसीनेस सी बनी रहती है। ये क्या होती है दोस्तों, बेसिकली एंटी एलर्जिक ड्रग होती हैं, हिस्टामाइन ब्लॉकर्स कहलाते हैं। हमारी बॉडी में हिस्टामाइंस निकलते हैं, कुछ H1 रिसेप्टर्स होते हैं, उनको जाके ब्लॉक कर देता है। अब ये आपको समझ में तो आएगा नहीं। देखो क्या होता है कि जब भी आपके शरीर में कोई भी एलर्जी उत्पन्न होती है तो एलर्जी के रूप में ही नाक बहना, छींके आना, शीत पड़ जाना, शीत बोलते हैं जैसे, चकत्ते बोलते हैं, खुजला देते हैं, तो चमड़ी बाहर आ जाती है, एक प्रकार से चमड़ी उठ जाती है, रेडनेस हो जाती है। तो ये जो लेवोसिट्रेजिन है ये सब चीज़ों को कंट्रोल कर सकता है। बहुत सस्ता पड़ता है, जेनरिक का मिल जाए तो और सस्ता है। तो पहली चीज़ हो गई लेवोसिट्रेजिन। दूसरा यहाँ पे दोस्तों सर्दी के लिए बेस्ट है क्या, क्लोरमफेनेरमाइन। क्लोरमफेनेरमाइन बेसिकली दोस्तों क्या है, इसे भी एंटी हिस्टामिनिक ड्रग ही बोलते हैं, CPM के नाम से ज़्यादा जाना जाता है। कई डॉक्टर्स जो होते हैं, जो जनरल फिजिशियंस बोल लो या जो हमारे गांव वगैरह में होते हैं, वो बेसिकली क्या लूज़ की गोलियां यूज़ करते हैं। आपने देखा होगा, बोलते हैं कि भाई पुड़िया बांध के दे देते हैं, तो वो पुड़िया में यही चीज़ यूज़ करते हैं। एक डेक्सा का गोली, एक CPM का गोली, फिर एक एंटीबायोटिक या पैरासीटामोल। तो CPM बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आपको लेवोसिट्रेजिन नहीं मिलता है तो आप CPM से काम चला सकते हैं। ये भी एक एंटी एलर्जिक ड्रग है और इसका डोज होता है कि 2 से लेकर 4 मिलीग्राम पर डे। आप 2 मिलीग्राम ले सकते हैं या 4 मिलीग्राम ले सकते हैं। अगर आपको सर्दी जुकाम खांसी हो रहा है तो आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको जो भी एलर्जीज हो रही हैं वो कंट्रोल हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन इसमें ड्रॉसीनेस थोड़ी सी ज़्यादा होती है, इसलिए लोग लेवोसिट्रेजिन को यूज़ करते हैं। लेवोसिट्रेजिन से थोड़ा सा ड्रॉसीनेस इफेक्ट कम होता है। तीसरे नंबर पे आता है दोस्तों फेक्सोफेनाडाइन। अब फेक्सोफेनाडाइन भी एक प्रकार का एंटी हिस्टामिनिक ड्रग है। ये भी हिस्टामाइंस को ब्लॉक करता है, ये भी एलर्जी को ही कम करने वाला है, ठीक है। तो 120 से लेके 180 मिलीग्राम आप दे सकते हैं दिन में किसी भी व्यक्ति को। फेक्सोफेनाडाइन थोड़ा ज़्यादा अच्छा काम करता है लेवोसिट्रेजिन से। जिन लोगों में लेवोसिट्रेजिन का रिजल्ट नहीं मिल पाता या उनको बेनिफिट नहीं मिलता, रिलीफ नहीं मिलता, तो वो फेक्सोफेनाडाइन यूज़ कर सकते हैं। फेक्सोफेनाडाइन तो आर्टिकेरिया के लिए बहुत अच्छा है। कई लोगों में आर्टिकेरिया की समस्या होती है, सर्दियाँ आती हैं, जैसे खुजलाते हैं तो वहाँ पर लाइन बनती चली जाती है, कुछ भी लिख लो स्किन पे वो उभर जाता है। तो हालांकि वो अलग टॉपिक है। तो किसी भी तरह की एलर्जी हो उनमें फेक्सोफेनाडाइन बहुत अच्छा काम करता है। तो ये जो 3 ड्रग मैंने आपको बताया, ये सब एलर्जी को कंट्रोल करने वाले हैं और एलर्जी के द्वारा ही आपको सर्दी जुकाम खांसी होते हैं। अभी आप सोच रहे होंगे कोई कफ सिरप नहीं बताया, कोई एंटीबायोटिक नहीं बताया, वो मैं आपको बाद में बताऊँगा। मेन ड्रग समझो, आप किसी भी दुनिया किसी डॉक्टर के पास चले जाओ, सर्दी जुकाम में ये तीनों में से कोई तो एक देगा ही, और अगर आप यूज़ कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए। चौथे नंबर पे आता है दोस्तों अपना फेनेरामाइन मैलेट। फेनेरामाइन मैलेट को तो बहुत से लोग जानते हैं, एविल के नाम से बहुत चलता है, कॉमन।
कई लोग इसका मिसयूज़ करते हैं। और एविल एक प्रकार का बोलना चाहिए, नारकोटिक तो नहीं कह सकते, बट इससे क्या होता है कि सेडेशन आता है, तो कई लोग इसका मिसयूज़ करते हैं, इसलिए इसको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे ही लिया जा सकता है। तो अगर आपको इन तीनों से भी आराम नहीं मिलता तो आप फेनेरामाइन ले सकते हैं, फेनेरामाइन मैलेट, लेकिन कम मात्रा में डॉक्टर की सलाह से। इसका 25 से लेकर 50 मिलीग्राम आप एक दिन भर में यूज़ कर सकते हैं। ये भी एक प्रकार से H1 रिसेप्टर्स का ब्लॉकर है, उसकी एक्टिविटी को कम करता है। हिस्टामाइन ब्लॉकर है, ये भी एलर्जी को ही कम करेगा। आपकी एलर्जी कम होगी शरीर में से, आपके सर्दी जुकाम खांसी नाक बहना ये सब कंट्रोल हो जाएगा। ठीक है, ये और ज़्यादा ड्रॉसीनेस प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो ये चीज़ है। अगर ड्रॉसीनेस के मामले में देखा जाए तो सबसे पहले फेनेरामाइन, मैलेट, क्लोरामफेनेरामाइन, और फिर आता है लेवोसिट्रेजिन, और फिर आता है सिट्रेजिन। तो इस तरह से इसका सीक्वेंस होता है। तो ये सब तो होगा क्या, एलर्जी को कंट्रोल करेंगे। 5वें नंबर पे एक ड्रग अपन लेके चल सकते हैं जैसे कि मोंटेलुकास्ट। कई लोगों में ऐसा होता है कि उनकी सांस फूलने लगती है, सर्दी जुकाम होता है, सांस लेने में वूपिंग कफ की साउंड आती है, या अस्थमा की ऐसी समस्या लगने लगती है। तो सांस फूलना, सांस लेने में तकलीफ होने में ये मोंटेलुकास्ट सोडियम बहुत अच्छा काम करता है। एक प्रकार से ये एक ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर्स का एंटागोनिस्ट होता है। ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट मैं आपको डिटेल में नहीं बताऊंगा, आप इतना मान लो कि हमारी लंग्स के अंदर जाके बहुत अच्छा काम करता है, उनको फैला देता है ब्रोंकियोल्स को। इस पर मैं डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, आप वो देख लेना। मॉन्टियर के नाम से मिल जाता है, मॉन्टियर एलसी वगैरह भी मिल जाती हैं। तो 10 मिलीग्राम आप दिन भर में एक गोली यूज़ कर सकते हो मोंटेलुकास्ट का भी। अगर आप यूज़ कर रहे हो तो आपको पता चल गया होगा। अभी यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि कई लोगों को कन्फ्यूजन ये होता है कि भाई हम लेवोसिट्रेजिन या सिट्रेजिन प्रेगनेंसी के टाइम पे दें या ना दें, क्योंकि इसकी स्टडीज़ में आदमी बहुत कंफ्यूज होता है कि क्या करें। देखो मैं आपको बताऊं, इसकी कोई भी स्टडी इंसान पे नहीं हुई है प्रेगनेंसी के, कि जो भी स्टडीज़ हुई हैं एनिमल्स पे हुई हैं, तो इसका एक्यूरेट डेटा तो आपको किसी बुक में नहीं मिलेगा। किसी बुक में लिखा दिखेगा कि सेफ़ है प्रेगनेंसी में, किसी बुक में मिलेगा कि अनसेफ है। तो ज़्यादातर गायनेकोलॉजिस्ट अगर कोई भी एंटी एलर्जिक ड्रग दे रहे होती हैं प्रेगनेंसी के टाइम पे, देखा गया है उन्होंने लेवोसिट्रेजिन प्रेस्क्राइब किया है। तो लेवोसिट्रेजिन डॉक्टर की सलाह से प्रेगनेंसी के टाइम पे दिया जा सकता है। बाकी आपको फेनेरामाइन, मैलेट, क्लोरामफेनेरामाइन ये नहीं देना, ये नहीं चलता। ठीक है, तो यहाँ पे एक डाउट ये भी क्लियर हो गया। प्रेगनेंसी के टाइम पे महिला को सर्दी जुकाम हो गया तो आप लेवोसिट्रेजिन दे सकते हैं। ठीक, लास्ट अब बात आती भाई अब क्या करें, इतनी सारी दवाइयाँ बता दें तो इनके कॉम्बिनेशन मार्केट में आते हैं। अब आए हैं अपन मेन चीज़ पे जो कि आपके काम आने वाली है। तो देखो आप मार्केट से कई तरह की दवाइयाँ लाते हैं। उदाहरण के लिए मान लेते हैं चेस्ट ऑन कोल्ड। तो चेस्ट ऑन कोल्ड में होता है क्या, सिट्रेजिन जो कि मैं आपको बताया एंटी एलर्जिक। दूसरा इसमें डाइहाइड्रोक्लोराइड फेनेरामाइन, ये भी एक प्रकार से एंटी एलर्जिक ही है। तीसरा इसमें पैरासीटामोल मिला रहता है, तो एलर्जी को कम करके बुखार, दर्द, सूजन को ये कम कर देता है, तो आदमी को आराम मिल जाता है, रिलीफ मिल जाता है। तो चेस्ट ऑन कोल्ड का इसलिए रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है। अब बात की जाए अगर सीनारेस्ट की, तो सीनारेस्ट भी बहुत चलता है। तो चेस्ट ऑन कोल्ड नहीं मिल रहा तो आप सीनारेस्ट ले सकते हैं। सीनारेस्ट में सिट्रेजिन की जगह पे इन्होंने क्या किया, CPM डाल दिया है। सिट्रेजिन भी एक एंटी एलर्जिक है और CPM क्लोरामफेनेरामाइन भी एक एंटी एलर्जिक होता है, तो दोनों ही में से कोई भी एक चलेगा, चल जाता है। तो सीनारेस्ट में CPM डाला हुआ है, उसमें भी कोई पैरासीटामोल वगैरह सब है, तो ये भी ले सकते हैं। दोनों में से कोई भी आप लेंगे, चेस्ट ऑन कोल्ड या सीनारेस्ट, ये दोनों आप ले सकते हैं। दोनों में से कोई भी सुबह शाम एक गोली लेंगे, 3 दिन के अंदर आपका सर्दी जुकाम ठीक हो जाएगा। एक और ब्रांड आता है ओकासेट करके, वो भी बहुत ज़्यादा फेमस है। ब्रांड्स तो बहुत सारे हो सकते हैं। ओकासेट जो है सिप्ला का है। और अगर बात की जाए लेवोसिट्रेजिन, मोंटेलुकास्ट का अगर आपको चाहिए तो देखो सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप लिवोसेट एम ले सकते हैं, मॉन्टियर एलसी ले सकते हैं। इनमें यही होता है, मोंटेलुकास्ट के साथ में लिवोसिट्रेजिन आपको साथ में मिलता है, तो ये भी ले सकते हैं ज़रूरत पड़ने पे। ठीक है, हेट्रो का आता है लिवोसेट एम, वो लिया जा सकता है। एक और कॉमन है कि डिकोल टोटल भी लिया जा सकता है। डिकोल टोटल में क्या है, पैरासीटामोल है जो दर्द बुखार सूजन को कम कर देगा, साथ ही इसमें कैफीन डाला गया, कैफीन ठीक है, और साथ में फेनलेफ्रिन। ये जो है सब हमारे सिस्टम को एक प्रकार से एक्टिवेट करता है, उसको उत्तेजित करता है। कैफीन एक प्रकार से उत्तेजित करता है
और फेनोलोमाइन है जो एंटी एलर्जी की तरह वर्क करता है, ठीक है। तो इस तरह से ये इन सब चीज़ों में से आप कोई भी लेंगे तो आपको रिजल्ट बहुत अच्छे मिलने वाले हैं। अब बात करें भाई कि अगर कोई की सर्दी जुकाम ऐसा है कि भाई उसको 7-8 दिन हो गए हैं तो फिर वो ठीक नहीं हो पाता है इतने आसानी से, उसको वहाँ पे फिर एंटीबायोटिक्स लगेंगे, ठीक है। एंटीबायोटिक्स में आपको बता देता हूँ, डिटेल बताने की जरूरत नहीं क्योंकि कई वीडियोस बना चुका हूँ इसमें। तो एमॉक्सिसिलिन से ज़्यादातर आराम मिल जाता है। एमॉक्सिसिलिन 250 मिलीग्राम या 500 मिलीग्राम आप ऐड कर सकते हैं ज़रूरत के मुताबिक, या गले में थ्रोट इन्फेक्शन है तो एजिथ्रोमाइसिन की 1 गोली दे सकते हैं पर डे, आदमी औरत किसी को भी 1 गोली खाली पेट एजिथ्रोमाइसिन की 3 दिन तक तो साथ में चलाना, ये इनके साथ तो सर्दी जुकाम बहुत अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं। साथ में कोई अगर आपको ज़्यादा वीकनेस वगैरह लग रही है तो कोई भी मल्टीविटामिन दिया जा सकता है। और तो और डेक्सामेथासोन या बीटामेथासोन को साथ में चला सकते हैं। ये स्टेरॉयडल मेडिसिन है, इनको यूज़ करना पड़ता है कई बार जब रिजल्ट नहीं मिलता, तो डेक्सामेथासोन या बीटामेथासोन भी ऐड करना पड़ सकता है मेडिकेशन में। सो आई होप आप समझ गए होंगे सर्दी के दौरान 5 तरह की ड्रग्स मेन होती हैं। उसके अलावा किसी को खांसी बहुत ज़्यादा तो कफ सिरप दे सकते हैं टर्बोडिटिलिन वगैरह का, ब्रोमोहेक्सिन का, खूब सूखी खांसी अगर है तो ब्रोमोहेक्सिन देख लो उसमें अगर है तो, या डेक्स्ट्रामेथॉर्फिन देख सकते हैं, ये सूखी खांसी में चलेंगे। और कफ के साथ बलगम आ रहा है तो टर्बोटलिन बेस्ट है। सो आई थिंक अब आप समझ गए होंगे कि सर्दी की मेन दवाइयों के बारे में। मानता हूँ वीडियो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया लास्ट में, बट अगर आप इसको एक बार और देख लेंगे तो आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें जिससे मुझे पता चल सके कि मेरे वीडियो आपके काम आ रहे हैं। और अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ऐसे ही वीडियो आपको और मिलते रहेंगे। और एक बंदे का कमेंट था कि भाई जो ज्ञानियर शॉर्ट्स करके एक चैनल है वो मेरा ही है या नहीं, तो मैं आपको बता दूं वो मेरा ही चैनल है, ज्ञानियर शॉर्ट्स करके। और अगर आपने नहीं देखा तो उसको भी जाके देखें, वहाँ पे हम कुछ फैक्ट्स को मैं शेयर करता हूँ, मेडिकल से जुड़े हुए कुछ नॉलेज वहाँ पे भी देते हैं। तो ज्ञानियर शॉर्ट्स को भी एक बार सब्सक्राइब करें, आपको अच्छा लगेगा और मुझे खुशी होगी, तो ठीक है उसको भी सपोर्ट करें। तो आप देख रहे थे ज्ञानियर द मेडिकल चैनल, मैं हूँ शिवा, तो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।